मौसम बदल रहा है और जिसको देखो बड़े बच्चे बूढ़े सब खांसी जुकाम गला खराब से परेशान हैं। तो क्या आप भी इस प्रॉब्लम से परेशान हैं? तो घबराइए बिल्कुल नहीं, क्योंकि मैं लेकर के आई हूँ आज आपके लिए एक ऐसी काढ़ा जो आपको इस परेशानियों से निजात दिलाने वाली है। तो बस इस काढ़ा को सुबह शाम पी ले और सारी बीमारियों को दूर कर ले। तो इसे कैसे बनाना है, क्या क्या इसमें डालना है, कैसे इसे पीना है, इन सारी जानकारियों को मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ। तो बने रहिए मेरे वीडियो में और वीडियो को लास्ट तक देखिए। तो चलिए, खांसी सर्दी जुकाम बलगम सबको ठीक करने वाली इस काढ़े को मैं रेडी करती हूँ। तो सबसे पहले इसे रेडी करने के लिए हमें एक पैन को अपने चूल्हे पे चढ़ाना होगा और पैन चूल्हे को ऑन कर लेना होगा। और हम लेंगे अब पानी। तो पानी हम इसमें लेंगे दो कप। ये इस कप से हम 2 कप पानी लेंगे, क्योंकि हमें 1 कप बनाना है तो हमें 2 कप पानी लेना होगा। तो हम 2 कप इसमें पानी डाल देंगे। देखिए 2 कप पानी इसलिए मैं ले रही हूँ कि दोनों कप पानी को ना जला करके हमें 1 कप बनाना है। तो इसे हमने पानी को डाल लिया है और इसमें जो चीज़ें मैं डालूँगी वो है 5 से 7 हम लेंगे इसमें बड़ी सॉरी मेरा मतलब है काली मिर्च, जिसे ये ठंड के टाइम में ये बहुत गर्मी करता है, इसलिए इसे काली मिर्च को लेंगे। और इसमें लेंगे हम 2 से 3 दालचीनी का टुकड़ा और हम लेंगे 2 से 3 लौंग। और इन सबको कूट करके दरदरा हमें कूट लेना है। तो इन्हें हमें दरदरा पहले मैं कूट लेती हूँ। इसे भी हमें ले लेना है 1 टुकड़ा अदरक और इसे भी कूट लेना है। तो सबको मैं पहले कूट लेती हूँ। तो इस तरह देखिए सारी चीज़ों को हमने दरदरा कूट लिया है और इसे हमें इसमें डाल देना है। और अभी इसमें जो लेना है नमक, तो हम नमक लेंगे चुटकी भर, ज़्यादा नहीं लेंगे। तो चुटकी भर ही नमक लेना हमें। फिर हमें ले लेना है 1 तेज़पात के पत्ते, जिसे 2 टुकड़ों में हमने तोड़ लिया है। चाहे तो इसे 4 टुकड़ों में भी तोड़ सकती हैं। जितना छोटा टुकड़ा रहेगा उतना इसके अंदर की जो खुशबू है, अंदर की जो इसकी फ़ायदेमंद है, वो बाहर इसमें आ जाएगा। तो इसलिए हम तेज़पात के पत्ते को टुकड़े टुकड़े करके इसमें डाल देंगे। और अब हमें इसे इसमें कुछ नहीं डालना है, बस इसे अब खौल लगा करके इसे आधी पानी को जला देना है। तो आधी पानी जलने तक हम पकाएंगे। इस तरह से जितनी भी हमारी सामान जो इसमें हमने डाला है वो सारी चीज़ों से सारे रस निकल करके इस पानी में निकल के आ जाएगा। तो उतना देर हमें लगभग कुक करना है जितना कि ये आधे पानी जल जाए और आधा पानी रह जाए। तो 2 कप पानी रखा हमने और 2 कप में 1 कप पानी को हमें जला देना है। तो मैं इसे 1 कप पानी को पका करके इसे जला रही हूँ। पानी को लगभग हमने जलाया है। तो उसके बाद से हम आधी जलने से पहले हम क्या करेंगे, इसमें चीनी डाल देंगे। चीनी उतना ही डालेंगे जितना इसका मिठास हो, इसका टेस्ट हो, उतना ही डालेंगे। तो चीनी डाल के भी इसे हमें थोड़ा देर इसे पकाना है। तो देखिए कैसे इसका कलर चेंज हो चुका है। ये लगभग आधी पानी जल चुकी है, तो इसका कलर भी चेंज हो गया है। तो ऐसे आपको दिख भी रहा है कि इसका कलर कैसे चेंज हो चुका है। जितने भी इसमें जो इसमें की जो इंग्रेडिएंट जो थी उनकी सारी जो इसमें टेस्ट निकल करके पानी में आ चुकी है। तो अब हमें लैंप को ना कम कर देना है और कम करने के बाद इसमें लास्ट में डालना है चाय पत्ती। तो चाय पत्ती थोड़ा डालें, बहुत ज़्यादा चाय पत्ती नहीं डालें। और इस तरह से एक खोल लगा करके इसे उतार लेना। तो लगभग देखिए इसकी खोल लग चुकी है और लैंप को हम बिल्कुल बंद कर देंगे। तो इस तरह से ये बिल्कुल रेडी हो चुका है और अब इसे हम छानते हैं, किसी कप में छान लेते हैं। तो इसे छानने के लिए ना हमें 1 कप लेना और एक छन्नी लेना है और इसे छान लेना है। देखिए कम्प्लीटली मेरा 1 कप हो चुका है। 1 कप को हमने जला दिया है। तो देखिए मेरा ये काढ़ा बन करके रेडी हो चुका है। ये जितना टेस्टी लगता है उतना फ़ायदेमंद भी है। तो खांसी सर्दी जुकाम सारे चीज़ इतनी अच्छे से ये ख़त्म कर देगी कि आप सोच भी नहीं सकते। इसे आप सुबह शाम पिए और इसकी फ़ायदा आप उठाएं। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन घंटी को भी प्रेस कर लें।
तो आज के लिए इतना ही, कल फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। तो बाय बाय, टेक केयर।